बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अच्छा जी, मेरी लास्ट वीडियो में मैंने आपसे शेयर किया था कि बहुत ही बर्ड्स के लिए इफ़ेक्टिव चीज़ शेयर करूंगा जो कि लोकली काफ़ी सस्ती है, और अगर मल्टीनेशनल कंपनी जो उसको बना के बेच रही हैं ऑयल उसका, वो काफ़ी एक्सपेंसिव है। मेरे ख्याल से मोर देन 5000 की वो बॉटल सेल कर रहे हैं। लोकली वो बहुत चीपेस्ट रेट पर है। अच्छा, इससे पहले कि मैं उसके जो है बेनिफिट शेयर करूं, मैं सबसे पहले हमारे दोस्त हैं इजहार भाई, जिन्होंने उस पर वर्किंग की और फिर उसके बाद वो ये चीज़ मुझसे शेयर की, और लास्ट 1 ईयर से मैं इस पर एक्सपीरियंस कर रहा हूं, और बर्ड्स मेरे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत उसका बेनिफिट है और हेल्दी हैं बर्ड्स। अच्छा जी, इसका तरीक़ाकार तो मैं आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं इसके बेनिफिट्स गिनवा दूं जो कि 5 इसका जो रिड्यूस करता है ये रिस्क हार्ट अटैक और सीरिया यानी कि फालिज का। आपने देखा होगा कि बहुत सारे बर्ड, जब आप किसी भी बर्ड को समहाउ पकड़ते हैं तो वो एकदम शिवरिंग या कांपने लगता है और हाथ में ही एक्सपायर हो जाता है। तो वीक बर्ड होता है, उसको स्ट्रेस में आता है और वो इसकी वजह से एक्सपायर हो जाता है। या समहाउ हम ये देखते हैं कि ट्रैवलिंग में बर्ड जो है, जब आप कोई बहुत सारे बर्ड्स ट्रैवल कर रहे होते हैं तो उसमें वो ट्रैवलिंग में के दौरान ही जो है ना वो एक्सपायर हो जाते हैं। तो उस चीज़ को बड़ा जो है ना वो इफ़ेक्टिव है हार्ट को मजबूत करने के लिए। सेकेंड वन जो है, अगर आप देखेंगे, हेल्प टू एनर्जाइज एंड रीजेनरेट बॉडी। इसका मतलब क्या है कि आप जो है ये इसको जो है ये अपने बर्ड्स को तरोताज़ा रखता है, चुस्त रखता है और जवान रखता है बर्ड को। थर्ड वन इज बेनिफिशियल ऑफ डिटॉक्सिफाइंग बॉडी। जिस्म के जितने भी जहरीले मादे हैं उनको ख़त्म करने में मदद देता है। जाहिर सी बात है, बर्ड है वो कभी आप अपनी ड्रॉपिंग भी खा रहा होता है, कोई बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो ऐसी खा लेता है जिसको जो आप फोकस नहीं कर सकते, क्योंकि 24 घंटे आप बर्ड के ऊपर नहीं रहते। तो वो कोई भी चीज़ें ऐसी खा लेता है जिसकी वजह से डिटॉक्सिफाइंग बहुत ज़रूरी होती है, तो वो इसको ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। फोर्थ वन, एड्स इन डाइजेशन। अब क्या होता है कि हमारे बर्ड्स बहुत सारे ऐसे होते हैं कि खाते हैं और वो डाइजेस्ट ही नहीं होता। जब निज़ाम ही सही नहीं रहेगा बर्ड का, तो उसके मुकाबले में जो क्या होगा कि बर्ड को के सिस्टम सारा ख़राब हो जाएगा, कब्ज़ रहेगी, और वो जो उसने खाया होगा उसका इफेक्टिवनेस उसको बर्ड को नहीं मिल पाएगी। तो डाइजेस्ट करने में इसको बड़ा हेल्पफुल रहता है निज़ाम जो कि एक इम्पॉर्टेंट रोल है किसी भी बॉडी में, बर्ड्स की या ह्यूमन की। अगर वो सेटल रहेगा तो हेल्दी बर्ड रहेगा, हेल्दी ह्यूमन रहेंगे, इसमें हेल्प करता है। अच्छा, फिफ्थ वन क्या है कि इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। इम्यून सिस्टम क्या है कि आपका वो मदाफ़ती निज़ाम को फ़रोग़ देता है जो कि बीमारियों से बचाते हैं। यानी कि इम्यून सिस्टम क्या है कि बर्ड्स के अंदर वो मुदाफ़ती निज़ाम है जो कि प्रोटेक्ट करते हैं बीमारियों से, उसमें बहुत हेल्प करता है। अच्छा जी, 6 वन कि आपका जो है एड्स इन स्पेंडिंग अप मेटाबॉलिज्म। अब मेटाबॉलिज्म है क्या? ग़िज़ा का जुज़्व बदन होना, यानी कि जो आपका बर्ड ग़िज़ा खा रहा है वो उसकी अफादियत उसके अंदर उसके जिस्म में उसको पहुँचे। बहुत सारे बर्ड्स ऐसे होते हैं कि जो खाया उन्होंने फौरी वो ड्रॉपिंग में निकल गया, तो जो आप एफर्ट्स कर रहे हैं बर्ड्स को डाइट देने में, वो बदन में उसके जुज़ यानी कि उसका हिस्सा ही नहीं बन रही है। तो ये बहुत हेल्पफुल रखता है बर्ड को, जो भी बर्ड ग़िज़ा ले रहा है उसको जिस्म में हेल्प करने के। अच्छा, लास्ट वन, तो ये इसमें जो है ये हेल्प to protect against bacteria that can affect skin and gut। बैक्टीरियाज डेफिनेटली डेवलप होते हैं बर्ड्स के अंदर भी, तो वो उन बैक्टीरियाज को रोकता है जो कि स्किन और गट जो आंतड़ियों को इफेक्ट करते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि किसी भी बर्ड या ह्यूमन में बहुत इफ़ेक्टिव हैं और ज़रूरी होती हैं। तो हम इसका तरीक़ाकार जो है मैं आपसे शेयर करता हूँ। अच्छा, ये मैंने पानी में गर्म किया हुआ इसको, ये आप देख सकते हैं, मैंने अभी इसको गर्म किया। करना ये है कि आपको तकरीबन, अगर आपका पास 8 से 10 लीटर पानी है तो आपको 2 चम्मच ये ले लेने। ये पहाड़ी पुदीना कहलाता है। पहाड़ी पुदीना किसी भी पंसारी की दुकान से
ओरिजिनल फॉर्म में भी मिलता है और पिसा हुआ मिलता है। ओरिजिनल फॉर्म का इस्तेमाल ये है कि आप उसको पानी में उबाल सकते हैं। उबाल कर जैसे मैंने ये उबाला हुआ है पानी में, तो अगर आप ये देखेंगे इसको, अच्छा ये हमने इसको ले लिया। अच्छा इसका कुछ ये बचा हुआ तो ये आपको इसको ज़ाया भी कर सकते हैं, लेकिन मैं क्या करता हूँ कि ये जो चीज़ें खराबी इसमें और भी है, ये मैं सॉफ्ट फूड में इस्तेमाल कर लेता हूँ। सॉफ्ट फूड में जो भी होता है वो उसका बेनिफिट ये सॉफ्ट फूड में मिल जाता है, तो हम इसको सॉफ्ट फूड में भी इस्तेमाल कर लेते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा आप इसका पाउडर जो है वो सॉफ्ट फूड में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मार्केट में इजीली ये जो अवेलेबल है, प्राइस इसकी तकरीबन 80 रुपये या 100 रुपये पाव मिल जाएगा। ये आपको बहुत ही चीप है, आप मंगा के रखें, सॉफ्ट फूड के लिए इस्तेमाल करें, पानी में दें, डेली बेसिस पे दे सकते हैं और बहुत इफ़ेक्टिव है। कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बर्ड के लिए बहुत ज़रूरी है। और किसी भी हवाले से कोई अगर सवाल है वो मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं। मेरा यूट्यूब पे चैनल है, उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, #ARBirds से फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन हो ज़रूर पूछ सकते हैं। अपना और अपने बर्ड्स का ख्याल रखिएगा, दुआ में ज़रूर रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।